ক্লাবিং চ্যাপ্টারের নাম রয়েছে ক্লাবিং। ক্লাবিং, ক্লাব, ক্লাব, ক্লাবিং, ক্লাবিং অফ ইনকাম। ক্লাবিং অফ ইনকাম মানে হচ্ছে তুমি, ক্লাবিং অফ ইনকামের মানে হচ্ছে একজনের ইনকাম অন্য জনের হাতে জুড়ে দেওয়া। একজনের ইনকাম অন্য জনের হাতে জুড়ে দেওয়া মানে একজন ইনকাম করছে কিন্তু ট্যাক্স দেবে অন্যজন, কিন্তু ট্যাক্স দেবে অন্যজন, তো ওটাই হচ্ছে ক্লাবিং অফ ইনকাম। ঠিক আছে, তো এই চ্যাপ্টারে ডিটেলে দেখব কার ইনকাম কার হাতে ট্যাক্সেবল হচ্ছে। কোন কোন সিচুয়েশনে, কোন কোন সিচুয়েশনে একজনের ইনকাম আরেকজনের হাতে জুড়ে দিতে হয়? সিচুয়েশন নাম্বার ওয়ান, সিচুয়েশন নাম্বার ওয়ান কি আছে? ট্রান্সফার অফ ইনকাম উইথাউট ট্রান্সফার অফ অ্যাসেট। যখন তুমি ইনকাম ট্রান্সফার করছো না, ইনকাম ট্রান্সফার করছো কিন্তু অ্যাসেট ট্রান্সফার করছো না, তাহলে কোন কোন সিচুয়েশনে তুমি একজনের ইনকাম অন্যজনের হাতে জুড়ে দেবে, মানে একজন ইনকাম করবে কিন্তু ট্যাক্স দেবে অন্যজন। তার প্রথম সিচুয়েশন হচ্ছে যে সিচুয়েশনে তুমি ইনকাম ট্রান্সফার করছো কিন্তু অ্যাসেট ট্রান্সফার করছো না, যে সিচুয়েশনে তুমি ইনকাম ট্রান্সফার করছো কিন্তু অ্যাসেট ট্রান্সফার করছো না। এক্সাম্পল কি হতে পারে এখানে রয়েছে, যেমন মিস্টার রোশন কি করেছে, 10,000 ডিবেঞ্চার, 12% ডিবেঞ্চার গ্যালাক্সি লিমিটেড এর পারচেজ করেছে, তাহলে কত টাকা ইনভেস্ট করলো? 10,000 ইন্টু 100 তো হচ্ছে তোমার 10 লাখ টাকা। 10 লাখ টাকা মিস্টার রসন ইনভেস্ট করেছে গ্যালাক্সি লিমিটেড এর ডিবেঞ্চারে 10 লাখ টাকা, তার মানে মিস্টার রসনের ওটা কি হয়ে গেল, ইনভেস্টমেন্ট হয়ে গেল, কিন্তু হি ট্রান্সফারড ইন্টারেস্ট, সে তার ইন্টারেস্টটা ট্রান্সফার করেছে, ইন্টারেস্ট ইনকাম ট্রান্সফার করেছে, হি ট্রান্সফারড হিজ ইন্টারেস্ট ইনকাম টু হিজ ফ্রেন্ড, কিন্তু তার ফ্রেন্ডকে সে ট্রান্সফার করছে ইন্টারেস্টটা। তাহলে এখানে মিস্টার রসনের নামে ইনভেস্টমেন্টটা রয়েছে, ডিবেঞ্চার ইনভেস্টমেন্টটা, কিন্তু তার ইন্টারেস্টটা পাচ্ছে কে, তার বন্ধু মিস্টার খান। তাহলে এখানে কি হচ্ছে, এখানে মিস্টার রসন কি তার বন্ধুকে ডিবেঞ্চারটা দিয়ে দিছে? না, ডিবেঞ্চার দেয়। স্যার কোন সা চ্যাপ্টার করবা রে? ক্লাবিং অফ প্রভিশন, ক্লাবিং অফ প্রফিট, ক্লাবিং অফ ইনকাম, গো চ্যাপ্টার, চ্যাপ্টার নাম্বার 7। আচ্ছা, ইন শর্ট শুনলো, ক্লাবিং অফ ইনকাম মিন্স এক ইনকাম কর রহে দূসরে কে হাত মে ও ট্যাক্সেবল হ্যাঁ, তো ওই হ্যাঁ ক্লাবিং অফ ইনকাম। তো দে আর ভেরিয়াস সিচুয়েশন, কোন সা কোন সা, আচ্ছা দেখো কোন সা সিচুয়েশন হ্যাঁ জিসপে
क्लबिंग ऑफ इनकम प्रोविजन एट्रैक्ट होता है। फर्स्ट इज ट्रांसफर ऑफ इनकम विदाउट ट्रांसफर ऑफ एसेट। एसेट ट्रांसफर कर रहे हो, सॉरी एसेट ट्रांसफर ना करके इनकम ट्रांसफर कर रहे हो। एसेट ट्रांसफर ना करके तुम इनकम ट्रांसफर कर रहे हो, तो ये एक सिचुएशन है जहाँ पर इनकम जिससे मिला है उसके हाथ पर टैक्सेबल नहीं होगा, जिसका वो एसेट है उसी के हाथ में टैक्सेबल होगा। तो यहाँ पे एग्जांपल दिया हुआ है, एग्जांपल देख लो। मिस्टर रोशन ओन्स 10,000 डिवेंचर ऑफ गैलेक्सी लिमिटेड ऑफ ₹100। मिस्टर रोशन ने इन्वेस्ट किए 10 लाख डिवेंचर में और ही ट्रांसफर्ड द इंटरेस्ट इनकम टू हिज फ्रेंड। उसने इंटरेस्ट इनकम ट्रांसफर की है उसका जो फ्रेंड है उसको, मतलब इंटरेस्ट ट्रांसफर कर रहा है, इनकम ट्रांसफर कर रहा है, लेकिन डिवेंचर उसके नाम पर नहीं कर रहा है, ठीक है, सिर्फ इंटरेस्ट दे रहा है फ्रेंड को। तो इस केस में टोटल इंटरेस्ट कितना होगा, टोटल इंटरेस्ट, टोटल 12% करके 1,20,000। तो 1,20,000 1,20,000 वुड बी टैक्सेबल इन द हैंड्स ऑफ मिस्टर रोशन। किसके हाथ पर टैक्सेबल होगा, किसके हाथ पर? मिस्टर खान, मिस्टर रोशन के हैंड पर, क्योंकि उसने क्या किया है, उसने एसेट ट्रांसफर नहीं की, उसने एसेट ट्रांसफर नहीं की लेकिन इंटरेस्ट ट्रांसफर किए, इनकम ट्रांसफर किए। अच्छा नेक्स्ट सिचुएशन देखो, और कौन सा सिचुएशन में ट्रांसफेरर के हैंड में टैक्सेबल होगा। यहाँ पे ट्रांसफेरर है, ट्रांसफेरर ट्रांसफेरर ट्रांसफरी ट्रांसफेरर ट्रांसफरी ट्रांसफरर मतलब जो पर्सन ट्रांसफर कर रहा है वो है ट्रांसफेरर। ट्रांसफरी मतलब जिसको कुछ ट्रांसफर किया जा रहा है, ठीक है। रिवोकेबल ट्रांसफर ऑफ एसेट के केस में, रिवोकेबल ट्रांसफर ऑफ एसेट के केस में रिवोकेबल ट्रांसफर ऑफ एसेट के केस में भी जिसे ट्रांसफर किया जा रहा है उसके हैंड पर टैक्सेबल नहीं होगा इनकम, जो ट्रांसफर कर रहा है मतलब ट्रांसफेरर के हैंड में टैक्सेबल होगा। तो यहाँ पे एग्जांपल देख लो। अच्छा रिवोकेबल ट्रांसफर मतलब जो ट्रांसफर रिवोकेबल है, जो ट्रांसफर रिवोकेबल है वही है रिवोकेबल ट्रांसफर। अच्छा रिवोकेबल ट्रांसफर क्या है वो देख, रिवोकेबल ट्रांसफर, रिवोकेबल रिवोकेबल ट्रांसफर के केस में भी इनकम टैक्सेबल होगा ट्रांसफेरर के हैंड में। रिवोकेबल ट्रांसफर
रिवोकेबल ट्रांसफर क्या है देख लो वो। सपोज बिजॉय ने अजय को एक एसेट ट्रांसफर किया है, सपोज बिजॉय ने अजय को एक एसेट ट्रांसफर किया है और बिजॉय ने बोला है कि जब भी मैं चाहूँ मैं वो एसेट वापस ले सकता हूँ, आई कैन टेक द एसेट बैक एट एनी टाइम, कभी भी वो एसेट मैं वापस ले सकता हूँ, तो इसे कहेंगे थर्ड, दिस इज कॉल्ड रिवोकेबल ट्रांसफर। बिजॉय ने अजय को एसेट ट्रांसफर किए है लेकिन कंडीशन है, देयर इज कंडीशन दैट बिजॉय कैन टेक बैक द एसेट एनी टाइम, तो दिस ट्रांसफर ऑफ एसेट इज कॉल्ड रिवोकेबल ट्रांसफर ऑफ एसेट। अंडरस्टूड द पॉइंट? सो रिवोकेबल ट्रांसफर के केस में उस एसेट से जो इनकम होगा तो किसके हैंड में टैक्सेबल होगा? ट्रांसफेरर के हैंड में, ट्रांसफेरर के हैंड में टैक्सेबल होगा, क्योंकि ये जो ट्रांसफर है तो रिवोकेबल ट्रांसफर है, एक्चुअली एसेट किसका है? ट्रांसफेरर का है, तो उसी के हैंड पर टैक्सेबल कर दो, उसी के हैंड पर टैक्सेबल कर दो, उसी को ही टैक्स देना पड़ेगा उस एसेट से जो इनकम हो रहा है। तो ये है सेकेंड सिचुएशन। फर्स्ट सिचुएशन क्या था? फर्स्ट सिचुएशन था तुम एसेट ही नहीं ट्रांसफर कर रहे हो, सेकेंड सिचुएशन में एसेट ट्रांसफर कर रहे हो लेकिन वो एसेट रिवोकेबल ट्रांसफर वाला एसेट है, जो ट्रांसफर कर रहे हो वो रिवोकेबल है। तो उसके बाद देखो, रेमुनरेशन रिसीव बाय द स्पाउस ऑफ इंडिविजुअल, रेमुनरेशन रिसीव बाय स्पाउस ऑफ इंडिविजुअल, এটা বুঝতে গেলে এখানে একটা ডায়াগ্রাম করছিলাম। এক্সাম্পল কি আছে দেখে নাও, মিস্টার কাপুর হ্যাজ সাবস্টেন্সিয়াল ইন্টারেস্ট হ্যায় মিস্টার কাপুর কা কিসমে, কোম্পানি মে। कौन सा कंपनी? सब्सटेंशियल इंटरेस्ट इन पैरामाउंट लिमिटेड। मिस कपूर इज एम्प्लॉयड बाय पैरामाउंट लिमिटेड विदाउट एनी टेक्निकल और प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन। मिस कपूर को एम्प्लॉय किया गया है, उसकी कुछ कोई भी टेक्निकल क्वालिफिकेशन या फिर प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन नहीं है, फिर भी एम्प्लॉय किया गया है किसको? मिस कपूर को। मिस्टर कपूर का सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है बिजनेस में, सब्सटेंशियल इंटरेस्ट मींस मोर देन 20% शेयर। इफ यू होल्ड मोर देन 20% शेयर इन ए कंपनी then it is called substantial interest, but in case of partnership firm, is there any share? No share. So if you hold more than 20% of profit sharing ratio, then it is called substantial interest. What is substantial interest? Substantial interest kya?
सब्सटेंशियल इंटरेस्ट, सब्सटेंशियल इंटरेस्ट क्या है? कंपनी के केस में, इन केस ऑफ कंपनी, इन केस ऑफ फर्म, फर्म के केस, इट विल बी कंसिडर दैट यू हैव सब्सटेंशियल इंटरेस्ट इन द कंपनी इफ यू होल्ड मोर देन, इफ यू होल्ड मोर देन 10% of equity share. अगर तुम more than 20% of equity share. If you hold more than 20% of equity share, then it will be called that you have substantial interest in the company. In case of firm, in case of firm, it will be called that you have substantial interest if your profit sharing ratio, if your profit sharing ratio is more than 20%. Profit sharing ratio, tumhara jo profit share hai wo 20% से अगर ज़्यादा है, 20% से ज़्यादा है तो माना जाएगा कि तुम्हारा सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है बिजनेस में. अगर तुम्हारा सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है बिजनेस में और उसके लिए तुम क्या कर रहे हो, तुम्हारा जो प्लाउस है उसे एम्प्लॉय कर रहे हो, काम पर लगा रहे हो उसी कंपनी में, उसी बिजनेस में, और उसका कुछ उसकी कुछ टेक्निकल क्वालिफिकेशन, प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन नहीं है, ठीक है, तो उससे जो रेमुनरेशन मिलेगा, उससे जो रेमुनरेशन मिलेगा वो किसके हाथ पर टैक्सेबल होगा, वो तुम्हारे हाथ पर टैक्सेबल होगा. इट विल बी टैक्सेबल इन योर हैंड्स ओनली बिकॉज योर पाउस हैज नॉट एनी प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन, टेक्निकल क्वालिफिकेशन, एंड यू हैव सब्सटेंशियल इंटरेस्ट इन द बिजनेस. रेमुनरेशन रिसीव्ड बाय पाउस विल बी taxable in your hands. So this is the third situation where remuneration received by individual, spouse of individual, remuneration received by spouse would be taxable in the hands of individual, in the hands of individual. So individual, इंडिविजुअल का क्या होना चाहिए, सब्सटेंशियल इंटरेस्ट होना चाहिए. तो एक इंडिविजुअल है जिसका बिजनेस में सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है, उस सब्सटेंशियल इंटरेस्ट के वजह से वो पाउस को एम्प्लॉय करता है, पाउस को एम्प्लॉय करता है बिजनेस में, जिसका टेक्निकल क्वालिफिकेशन, प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन कुछ भी नहीं है, फिर भी उसे रेमुनरेशन मिल रहा है, तो उस केस में उस स्पाउस को जो रेमुनरेशन मिलेगा वो किसके हाथ पर टैक्सेबल हो जाएगा, इंडिविजुअल के हाथ पर. इट विल बी टैक्सेबल इन द हैंड्स ऑफ इंडिविजुअल. अंडरस्टूड द पॉइंट? देन थर्ड सिचुएशन, तो यहाँ पे जो गिवन एग्जांपल है, जो रेमुनरेशन, हाँ फोर्थ, यहाँ पे जो रेमुनरेशन मिल रहा है मिस कपूर को, तो वो टैक्सेबल हो जाएगा. मिसेस कपूर को जो रेमुनरेशन मिल रहा है वो टैक्सेबल हो जाएगा मिस्टर कपूर के हैंड पर, इन द हैंड्स ऑफ मिस्टर कपूर. अच्छा, फोर्थ सिचुएशन इन व्हिच इनकम ऑफ
one person would be taxable in the hands of another. Fourth situation in which income of one person would be taxable in the hands of another. Fourth situation kya hai dekh lo. Income from asset transferred to spouse without consideration. स्पाउस को तुम कुछ एसेट ट्रांसफर किए हो. स्पाउस, डू यू नो द स्पाउस? हु इज स्पाउस? स्पाउस मेल के लिए, हस्बैंड के लिए, हस्बैंड के लिए वाइफ स्पाउस है, वाइफ के लिए हस्बैंड स्पाउस है. अगर तुम स्पाउस को एसेट ट्रांसफर करते हो विदाउट कंसिडरेशन, और उस एसेट से क्या मिलता है? इनकम, इनकम जेनरेट होता है उस एसेट से, इनकम जेनरेट होता है. तो वो जो इनकम है वो किसके हैंड पर टैक्सेबल हो जाएगा? जो ट्रांसफर किए है, जो ट्रांसफर किए है उसके हैंड पर. इट विल बी टैक्सेबल इन द हैंड्स ऑफ transferer, in the hands of transferer. तो point क्या है? Point है तुमने spouse को asset transfer किया है without consideration, उस asset से income generate हो रहा है, वो income कहाँ पर taxable होगा? किसके hands पर? In the hands of transferer, जिसने transfer किया है. So this is the third situation. As spouse को without consideration कुछ transfer करना, कुछ asset transfer करना जिससे income होता है. तो यहाँ पे example देख लो. मिस्टर निवेदिता एक building, मिस्टर निवेदिता के पास एक building है जिसका वैल्यू 50 लाख है. ही रेंटेड आउट द बिल्डिंग एट मंथली रेंट ऑफ 10,000. उसने बिल्डिंग रेंट भाड़े पे दिया है 10,000 पर मंथ करके, एंड ट्रांसफर द रेंटल इनकम टू हिज वाइफ. रेंटल इनकम वाइफ को ट्रांसफर किया जा रहा है without transferring the building. Building transfer किए बिना, all the rent is received by, it will be taxable in the hands of Nivedita. Rent जो है, rent तो मिल रहा है wife को, लेकिन tax कौन भरेगा? Tax कौन भरेगा? Nivedita भरेगा. मिस्टर निवेदिता भरेगा. अच्छा, ये जो एग्जाम्पल है ना, ये एग्जाम्पल इस सिचुएशन के लिए नहीं है. ये एग्जाम्पल गलत से यहाँ पे लिख दिया. ये सिचुएशन, ये जो एग्जाम्पल है, ये एग्जाम्पल एक्चुअली इसके साथ मैच होता है. ट्रांसफर ऑफ इनकम विदाउट ट्रांसफर ऑफ एसेट. इनकम ट्रांसफर कर रहे हो, एसेट ट्रांसफर ना करके, इसके साथ मैच होता है. अच्छा, यहाँ पे सिर्फ वहाँ पे क्या था, वहाँ पे कोई भी किसी को भी ट्रांसफर कर रहे हो. यहाँ पे क्या था, किसी को भी ट्रांसफर कर रहे हो इनकम. यहाँ पे किसी को भी इनकम ट्रांसफर कर रहे हो, लेकिन एसेट ट्रांसफर वहाँ पे नहीं हो रहा है एसेट ट्रांसफर. लेकिन यहाँ पे तुम सिर्फ स्पाउस को ट्रांसफर कर रहे हो. यहाँ पे सिर्फ तुम इनकम किसे ट्रांसफर कर रहे हो? स्पाउस को ट्रांसफर कर रहे हो, और उससे कुछ कंसिडरेशन नहीं मिल रहा है. तुम जो कंसिडरेशन उसे दे रहे हो, उसके बदले में तुम कुछ भी नहीं ले रहे हो.
तो उसके ऊपर टैक्स कौन भरेगा? वो जो इनकम तुम ट्रांसफर कर रहे हो पाउस को, तुम्हें ही देना पड़ेगा। यहाँ पे एग्जाम्पल में कौन है? निवेदिता है। अच्छा, यहाँ जो ये जो सिचुएशन है ये सिर्फ पाउस के लिए है, और ऊपर जो ये सिचुएशन था ट्रांसफर ऑफ इनकम विदाउट ट्रांसफर ऑफ एसेट, ये किसी भी पर्सन के लिए। यहाँ पे किसका एग्जाम्पल दिया हुआ है? यहाँ पे फ्रेंड, वो तो पाउस नहीं है। फ्रेंड पाउस है क्या? यहाँ पे मिस्टर रोशन ने मिस्टर खान को इंटरेस्ट ट्रांसफ़र किया था, लेकिन डिवेंचर ट्रांसफ़र नहीं किए जिसके ऊपर इंटरेस्ट मिल रहा था। मतलब एसेट ट्रांसफ़र नहीं किए लेकिन इनकम ट्रांसफ़र किए। यहाँ पे तुम किसी को भी ट्रांसफ़र कर रहे हो इनकम। और फोर्थ जो सिचुएशन है इसमें सिर्फ स्पाउस को ट्रांसफ़र कर रहे हो इनकम, ठीक है, और उसके बदले में तुम कुछ भी नहीं ले रहे हो। और एक सिचुएशन है, देखो दिस इज फिफ्थ सिचुएशन। तो हम क्या पढ़ रहे हैं? हम पढ़ रहे हैं कि कौन सी सिचुएशन में इनकम एक को मिलता है लेकिन टैक्स दूसरों के देना पड़ता है। टैक्स बिकम्स इनकम रिसीव्स वन पर्सन, लेकिन इनकम इज रिसीव्ड बाय वन पर्सन बट टैक्स इज पेड बाय अनदर पर्सन। ये सब पढ़ रहे हैं। तो फिफ्थ सिचुएशन में आ जाओ। इनकम फ्रॉम एसेट ट्रांसफर्ड टू सॉन्स वाइफ विदाउट कंसिडरेशन, ये फोर्थ जो सिचुएशन था इसमें किसको ट्रांसफर किया जा रहा था? यहाँ पे स्पाउस को ट्रांसफर किया जा रहा था। और इधर जो है यहाँ पे किसे ट्रांसफर किया जा रहा है? सॉन्स वाइफ को। सॉन्स वाइफ को अगर इनकम ट्रांसफर किया जाता है, इनकम ट्रांसफर किया जाता है सॉन्स वाइफ को विदाउट कंसिडरेशन, कुछ लिए बिना, कुछ भी नहीं ले रहे हो लेकिन सॉन्स वाइफ को तुम इनकम ट्रांसफर कर रहे हो, तो जितना इनकम तुम ट्रांसफर किए है उतना टैक्सेबल हो जाएगा तुम्हारा हैंड में। इट विल बी टैक्सेबल इन योर हैंड। अंडरस्टूड द पॉइंट? अच्छा, उसके बाद थर्ड हाँ सिचुएशन में आ जाओ। सॉरी, थर्ड नहीं, ये तो पॉइंट नंबर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 लास्ट सिचुएशन एंड सिक्स सिचुएशन। माइनर चाइल्ड इनकम। माइनर चाइल्ड का जो इनकम है वो किसके हाथ पर टैक्सेबल होगा? क्या माइनर टैक्स भरेगा? बोलो, माइनर मतलब क्या है? माइनर मतलब समझते हो? माइनर माइनर बोलो, माइनॉर चाइल्ड। सर जिसका ईयर 18 से कम होता है ना, हाँ, ठीक। जिसका 18 से कम होता लेस देन 18 इयर्स। एज लेस देन 18 इयर्स तो माइनॉर चाइल्ड उसके इनकम के ऊपर कौन टैक्स भरेगा? तो इनकम टैक्स में ये बोला गया है कि पेरेंट्स में से जिसका इनकम हायर है उसी के हैंड पर टैक्सेबल होगा। किरण, तुम्हारा आवाज आ रहा है, थोड़ा बंद म्यूट कर दो। अच्छा, माइनर चाइल्ड इसके नाम पर जो इनकम आ रहा है वो किसके हैंड पर टैक्सेबल होगा? पेरेंट, पेरेंट मतलब पेरेंट्स मतलब फादर, एंड मदर किसके हैंड पर टैक्सेबल होगा? इन इन हुज हैंड इट विल बी
in whose hand it will be taxable. Income of minor will be taxable in the hands of father or in the hands of mother. Bolo. Kiske hand for taxable kar dena chahiye? Kiske hand for taxable kar dena chahiye? Kar dena chahiye kiske hand par? Bolo. फादर या मदर दोनों में से किसके हैंड पर किसे टैक्स देना पड़ेगा माइनर के इनकम के ऊपर माइनर का जो इनकम है उस इनकम के ऊपर किसे टैक्स भरना चाहिए एज पर इनकम टैक्स एक्ट फादर मदर दोनों में से जिसका इनकम हायर है उसी के हैंड पर टैक्सेबल होगा ठीक है उसी के हैंड पर टैक्सेबल होगा इनकम ऑफ माइनर चाइल्ड वुड बी टैक्सेबल किसके हैंड पर टैक्सेबल होगा would be taxable in the hands of father or mother whose income is हायर जिसका इनकम हायर है तो तुम्हें देखना पड़ेगा किसका इनकम हायर है उसी के हाथ पर टैक्सेबल होगा उसी को हैंड्स पर टैक्सेबल होगा सपोज फादर का इनकम है फादर्स इनकम इज 7 लाख मदर्स इनकम इज मदर्स इनकम इज 7,50,000 तो किसके हैंड पर टैक्सेबल होगा सो माइनर चाइल्ड इनकम वुड बी टैक्सेबल मदर्स हैंड वुड बी टैक्सेबल in the hands of mother ठीक है अच्छा सर हाँ बोलो डायरेक्ट टैक्सेस सर नंबर पैटर्न टा की रकम होगा 60-40 60 হচ্ছে এমসিকিউ 60 এমসিকিউ এন্ড 40 এর মধ্যে 20 টিডিএস এন্ড 20 আইটিআর ইনকাম ট্যাক্স রিটার্ন ঠিক আছে আচ্ছা মাদার ইট উইল বি ট্যাক্সেবল ইন দা হ্যান্ডস অফ মাদার্স হ্যান্ড जिसके हाथ पर टैक्सेबल होगा वो उसे कुछ एग्जम्पशन मिलेगा कितना एग्जम्पशन मिलेगा सपोज अच्छा माइनर चाइल्ड इनकम एक एग्जम्पशन है सुन लो माइनर चाइल्ड इनकम इज एग्जम्प्ट अप टू 1,500 while applying clubbing provision जब माइनर चाइल्ड का इनकम तुम फादर या फिर मदर के हैंड में जोड़ रहे हो तब कितना एग्जम्पशन मिल सकता है
कितना एग्जामिशन मिल सकता है? 1500 1500 एग्जामिशन मिल सकता है। तो यहाँ पर सपोज माइनर्स चाइल्ड का इनकम है, माइनर्स चाइल्ड इनकम चाइल्ड्स इनकम सपोज इंटरेस्ट से है, इंटरेस्ट है मतलब माइनर चाइल्ड के नाम पर एक एफडी है, फिक्स डिपॉजिट है, सो इंटरेस्ट तो मिलेगा ना। सपोज 5000 है तो कितना जोड़ोगे यहाँ पे जो मदर का इनकम के साथ तुम जोड़ोगे, कितना जोड़ोगे? 5000 जोड़ोगे कि 5000 ऑफ इनकम टू बी क्लब इज कितना क्लब करोगे, कितना जोड़ोगे? क्लब मतलब जोड़ देना इसके इनकम के साथ, कितना जोड़ोगे बोलो, कितना इनकम जोड़ोगे? 5000 तो नहीं जोड़ोगे, 5000 से कितना डिडक्ट करोगे? 1500 तो 3500 अमाउंट टू बी क्लब्ड इज 3500, इतना ही जोड़ोगे। तो मदर का जो इनकम होगा वो होगा 7,53,500। सो मदर्स टैक्सेबल इनकम, मदर्स टैक्सेबल इनकम सेवन लाख फिफ्टी प्लस 3500, सो 7,53,500, इतना ही मदर का टैक्सेबल इनकम है। अंडरस्टूड द पॉइंट? यस सर। अच्छा यहाँ पे और एक पॉइंट है, देखो अगर माइनर चाइल्ड स्किल अप्लाई करके, अगर माइनर चाइल्ड टैलेंट अप्लाई करके, अगर माइनर चाइल्ड स्पेशल नॉलेज अप्लाई करके, अगर माइनर चाइल्ड एक्सपीरियंस अप्लाई करके कुछ इनकम करता है, क्या वो टैक्सेबल होगा मादर या फादर के हैंड पर? नहीं। अगर माइनर चाइल्ड स्किल अप्लाई करके, टैलेंट अप्लाई करके, नॉलेज अप्लाई करके, एक्सपीरियंस काम पर लगा कर अगर कुछ इनकम करता है, वो इनकम क्लब नहीं किया जाएगा, वो इनकम जोड़ दिया नहीं जाएगा इन द हैंड्स ऑफ मादर और फादर, ठीक है? तो कौन टैक्स देगा उसके ऊपर? तो टैक्सेबल होगा माइनर के हैंड पर, दिस इनकम इज टैक्सेबल इन द हैंड्स ऑफ माइनर ओनली बिकॉज माइनर हैज अर्नड द मनी अप्लाइंग स्किल, अप्लाइंग टैलेंट, अप्लाइंग नॉलेज, अप्लाइंग एक्सपीरियंस। अंडरस्टूड द पॉइंट? यहाँ पे मिस्टर पेली को, सो आई विल गिव यू सम एग्जांपल्स, तुम्हें बोलना होगा कि क्या एक क्लब होगा मदर फादर के हैंड में या नहीं होगा, बोलोगे? फॉलोइंग इनकम रिसीव्ड बाय माइनर, फॉलोइंग इनकम रिसीव्ड बाय माइनर, माइनर चाइल्ड
माइनर चाइल्ड, माइनर चाइल्ड नाम लिखो कि माइनर चाइल्ड का नाम है मिस्टर कोकोन, कोकोन मिस्टर कोकोन को मिला है इनकम, इनकम क्या क्या इनकम मिला है देखो, इंटरेस्ट ऑन एफडी, इंटरेस्ट ऑन एफडी मिला है, और अमाउंट फ्रॉम सोनी टीवी, सोनी टीवी फॉर परफॉर्मिंग डांस, फॉर परफॉर्मिंग डांस मिला है, सपोज डांस परफॉर्म करके मिला है 3 लाख सोनी टीवी से, और इंटरेस्ट ऑन एफडी जो है वो है 7000। तो और इनकम देते हैं, और इनकम, और इनकम क्या, अच्छा सही, दोनों में बोलो, दोनों में से बोलो कौन सा क्लब करोगे कौन सा नहीं क्लब करोगे, इन द हैंड्स ऑफ पेरेंट्स, दोनों में विच विल बी क्लब्ड इन द हैंड्स ऑफ पेरेंट, इंटरेस्ट ऑन एफडी, इंटरेस्ट ऑन एफडी क्लब किया जाएगा किसके हैंड पर, फादर एंड मदर जिसका इनकम ज्यादा है उसके हैंड पर, और सोनी टीवी से जो पैसा मिला है डांस करके मिस्टर खोकन को जो कि माइनर है, तो वो तो परफॉर्म करके मिला है उसने, कुछ माइनर चाइल्ड क्या अप्लाई किया है, टैलेंट अप्लाई करके उसे पैसा मिला है, तो वो जो 3 लाख है वो किसके हैंड पर टैक्सेबल होगा, माइनर के हैंड पर, माइनर के हाथ में, हाँ माइनर के हाथ में टैक्सेबल होगा। Understood the point? Understood. Yes. अच्छा और किसी ने चैप्टर से, चैप्टर से खत्म, छोटा चैप्टर था, अच्छा रिवीजन के लिए रिकॉर्डिंग एक दो बार देख लेना,